दोस्तों आज हम बात करेंगे कि BS6 XUV 500 का डोजिंग मालफंक्शन एरर दिखा रहा है इंफोटेनमेंट सिस्टम में। उसके साथ साथ स्टार्ट करने के बाद आपका DPF का लाइट क्लच टाइमर में ग्लो कर रहा है। इसके लिए आपको क्या कुछ करना है तो चलो आगे जानते हैं। तो ये गाड़ी में क्या हो रहा है, वाइड स्मोक दे रहा है। उसके साथ साथ इंफोटेनमेंट सिस्टम में दिखा रहा है कि DF डोजिंग मालफंक्शन, इंजन व्हील नो स्टार्ट 6 से 50 किलोमीटर के बाद। उसके साथ साथ क्लच टाइमर में आपका DPF का लाइट है। वाइड स्मोक का इशू था, कस्टमर ने बोला कि वाइड स्मोक ज़्यादा दे रहा है। तो इसके लिए हमने क्या किया, सबसे पहले स्मार्ट लगा के उसको कनेक्ट करके चेक किया इसका कोड क्या है। कोड के अगेंस्ट में हमने काम किया और उसके बाद जाके DF का कोड था, इसलिए DF का सैंपल लेके हमने रिफ्लेक्टोमीटर की मदद से इसका वैल्यू चेक किया। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है वैल्यू ज़्यादा है, यानी आपका DF का कंडीशन ख़राब है। तो फाइनली और एक बार हमने चेक किया। चेक करने के बाद फाइनली पता चल गया कि DF का कंडीशन ख़राब है, इसलिए हमने DF को पूरा डेन कर दिया। डेन करने के बाद इसको फिटिंग कर देंगे और नेक्स्ट स्टेप पे आपको काम करना है। तो वाइड स्मोक की वजह DF भी हो सकता है, आपको ये फाइनली फर्स्ट टाइम पता चला। तो क्योंकि ये गाड़ी में अलग कोई प्रॉब्लम नहीं था, कोड भी नहीं था, ओवरहीट भी हुआ नहीं था, लेकिन ये वाइड स्मोक दे रहा था। इसके लिए हमने स्मार्ट लगा के फाइनली पता कर लिया कि इस गाड़ी में DF का प्रॉब्लम है, यानी DF का लाइन का प्रॉब्लम है। फाइनली जाके हमने चेक कर लिया। चेक करने के बाद हमको मिला कि DF का फॉल्ट है, इसलिए हमने DF को ड्रेन कर दिया और फाइनली इसको फिल कर दिया। फिल करने के बाद रीसेट करना पड़ता है, रीसेट कर लिया हमने और गाड़ी में प्रॉब्लम फाइनली शॉर्ट आउट हो गया। ठीक है ना। दोस्तों तो यहाँ पे अभी तो आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे हम इसको अभी स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे कि तो अभी स्टार्ट करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे हमने स्टार्ट कर लिया गाड़ी को और यहाँ पे जो लाइट था हमारा DPF का और यहाँ पे जो वार्निंग लाइट था ये भी चला गया, ठीक है ना। तो ये भी लाइट चला गया। यहाँ पे देख सकते हो ये नो वार्निंग है, अभी टायर प्रेशर का है और ये हमारा रेडी हो गया। तो इस टाइप का प्रॉब्लम होने से आपको ऐसे करना है। अभी इसको ट्रायल में जाएंगे और आपको बताएंगे थोड़ी बहुत जानकारी, ठीक है ना। तो फाइनल दोस्तों हमें अभी ट्रायल में है, गाड़ी हमारा रेडी हो गया। ट्रायल करके देखना पड़ेगा कि गाड़ी में प्रॉब्लम दे रहा है कि नहीं, क्योंकि DF का प्रॉब्लम था, हमने DF को बदल दिया। और इस टाइप का प्रॉब्लम के लिए आपको सबसे पहले अच्छी तरह से डायग्नोसिस करना है, क्योंकि गाड़ी में दो प्रॉब्लम है। एक है आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम में DF डोजिंग मालफंक्शन का एरर दिखा रहा है, उसके साथ साथ आपका गाड़ी में वाइड स्मोक का भी इशू है। तो आपको अच्छी तरह से पहले चेक कर लेना है कि वाइड स्मोक किस तरह से दे रहा है, किसकी वजह से दे सकता है, उसके साथ साथ गाड़ी के अंदर क्या कोड है। तो हमने पहले कोड के अगेंस्ट में काम किया तो देखा कि DF लाइन में या DF सिस्टम में प्रॉब्लम है। तो फाइनली हमने DF चेक किया। DF चेक करने के बाद देखा कि DF में प्रॉब्लम है और उसके बाद DF को रिप्लेस कर दिया। रिप्लेस करने के बाद जब भी आप फुल रिप्लेस कर दोगे DF को, तो आपको क्या करना है, फर्स्ट 10 लीटर डालने के बाद DF, उसके बाद उसको रीसेट करना पड़ेगा। रीसेट करने के साथ साथ ही आपका गाड़ी का जो DF का लाइट है क्लच टाइमर में वो चला जाएगा, उसके साथ साथ जो इंडिकेट कर रहा है क्लच टाइमर में वो भी चला जाएगा। तो ऐसा होने से आपका गाड़ी में प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो जाएगा। अगर नहीं होगा तो नेक्स्ट स्टेप में आपको काम करना पड़ेगा। तो इस हमारा गाड़ी में यही प्रॉब्लम था, हमने इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर लिया, ठीक है ना। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे चैनल में नया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए चलते बाय।